بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون صدق الله مولانا العظيم. سامعین گرامی, سورہ بقرہ کا ایک رکوع میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے, آیت نمبر 40 سے لے کر اور 46 تک. رب ذوالجلال ان آیات میں بنی اسرائیل کا حوالہ دے کر ہم اہل ایمان کو اور دنیا میں رہنے والے انسانوں کو یہ بات سمجھا رہے ہیں. بات بنی اسرائیل کی ہے لیکن تعلیم ہمیں دی جا رہی ہے, بات بنی اسرائیل کی ہے لیکن تعلیم اس دنیا میں موجود مسلم اور اہل کتاب ان سب کو دی جا رہی ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ اے بنی اسرائیل, میری نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی تھی اور میرے ساتھ کیے جانے والے وعدے کو پورا کرو. میں تمہارے ساتھ کیے جانے والے وعدے کو پورا کروں گا اور صرف مجھ ہی سے ڈرو اور اس چیز پر ایمان لے آؤ جو اس بات کی تصدیق کرنے والی ہے جو تمہارے پاس ہے, اور تم اس بات کا انکار کرنے والے اس کے کافر نہ بن جاؤ اور کفر میں پہل کرنے والے مت بن جاؤ. ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا, اور میری آیات کو تھوڑی سی قیمت لے کر فروخت مت کرو, اور دیکھو صرف میری ہی پکڑ سے بچنے کی کوشش کرو, اور دیکھو حق کو باطل کے ساتھ مت ملا دو, دونوں کو آپس میں گڑ مٹ مت کر دو, اور حق کو مت چھپاؤ حالانکہ تمہیں پتہ ہے کہ حق کیا ہے. اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کیا کرو. پھر فرمایا, اے لوگو, کیا تم دوسروں کو نیکی کا حکم دیتے ہو, نیکی کی تلقین کرتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو, حالانکہ تم کتاب پڑھنے والے ہو, تمہارے پاس کتاب کا علم ہے. کیا تمہیں عقل نہیں ہے کہ تم دوسروں کو نصیحت اور تلقین کر رہے ہو اور خود اپنے آپ کو فراموش کر رہے ہو؟ اور دیکھو حالات چاہے کتنے بھی سنگین اور خراب کیوں نہ ہوں, ہمیشہ صبر اور نماز کے ذریعے سے اللہ کی مدد طلب کرو, اور نماز کے ذریعے سے اور صبر کے ذریعے سے اللہ کی مدد طلب کرنا یہ بہت سے لوگوں کے لیے بہت مشکل ہے, لیکن جو اللہ کے سامنے جھکنے والے ہیں, اللہ کی اطاعت کرنے والے ہیں, اللہ کا جاہ و جلال اپنے سامنے محسوس کرنے والے ہیں, اس کے سامنے سر جھکانے والے, ان کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, وہ اس پر بآسانی عمل کر سکتے ہیں. اور وہ لوگ بھی نماز اور صبر کے ذریعے سے مدد بآسانی حاصل کر سکتے ہیں جو ہمیشہ اس بات کا خیال رکھتے ہیں کہ انہیں بہرحال
अपने रब के पास जाना है और उन्हें अपने रब से मुलाकात करनी है और उन्हें अपने रब की तरफ ही वापस पलट के जाना है। सामीन गिरामी, ये वो अनमोल कलिमात हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनी इसराइल के हवाले से हमें अता किए हैं। तीन चार बातों की तरफ निशानदेही की गई। सबसे पहली बात, जैसे बनी इसराइल को बताया गया था, हमें भी ये बताया जा रहा है कि जो नेमत अल्लाह की तरफ से तुम्हें मुयस्सर हो उस नेमत का ख्याल रखो और उसको याद करते रहो, अल्लाह ताला के एहसान मंद रहो कि उसने तुम्हें कैसी अजीम शान किस्म की नेमत से नवाज रखा है। इस एतबार से ये वाली आयत अहले पाकिस्तान के लिए खसूसियत रखती है, उम्मत इस्लामिया के लिए खसूसियत रखती है, हामिल क़ुरान लोगों के लिए खसूसियत रखती है, क्योंकि ये सब अल्लाह की नेमतें हैं। ये मुल्क, इस उम्मत में अहले ईमान का आना और उनका साहिब क़ुरान होना, क़ुरान मजीद उनके दरमियान में होना, ये सब अल्लाह की नेमत है, इसको याद किया जाए। और मेरे साथ किए जाने वाले वादे को पूरा करो, मैं तुम्हारे साथ किए जाने वाले वादे को पूरा करूँगा। ये अल्लाह का पैगाम बनी इसराइल के लिए भी था और यहूद और नसारा के लिए भी था और उसके बाद क़यामत तक आने वाले हर उस इंसान के लिए है जो अल्लाह को अपना माबूद और फरमारवा और कायनात का हाकिम और खालिक तस्लीम करता है। हर बंदे, हर उसके लिए वादा है कि अल्लाह के साथ किए जाने वाले वादे को तुम पूरा करो और अल्लाह हमारे साथ किए जाने वाले वादे को पूरा करेगा। हमने अपने अल्लाह से क्या वादा किया था, आप हर नमाज में उसका ज़िक्र करते हैं, सूरत फातिहा में उसका बावाज़ बुलंद और बावाज़ खफ़ी, बाज़ुकात कभी हल्के आवाज़ में, हल्की आवाज़ में और कभी ऊंची आवाज़ में उसका ऐलान करते हैं। कहते हैं कि अल्लाह तू ही सारे जहानों का रब है, तू ही रहमान और रहीम है, तू ही जजा सज़ा के दिन का मालिक है और सिर्फ़ तेरी ही बंदगी करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। हम ये अल्लाह से वादा करते हैं। तो अल्लाह हमसे यही कह रहा है कि तुमने जो मुझसे अभी वादा किया कि इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, ऐ अल्लाह हम सिर्फ तेरी बंदगी करते हैं, तेरे सामने झुकते हैं, तेरी बात मानते हैं, तेरी इताअत करने वाले हैं और सिर्फ तुझी से मदद मांगते हैं, तो तुम अपने इस वादे को पूरा करो। तो फिर मैंने जो तुमसे वादा कर रखा है मैं उसको पूरा करूँगा। अल्लाह का हमसे वादा क्या है, जो भी अल्लाह के साथ किए जाने वाले वादे को पूरा करेगा, अल्लाह ताला को उससे पहला वादा ये है कि उसे इज्जत अता की जाएगी, उसे वक़ार मिलेगा, उसका सर बुलंद रहेगा, उसका रोब दुश्मन पर छा जाएगा और उसके लिए दुनिया में तंगियों के बावजूद भी राहत होगी और वो तंगियों में भी परेशान नहीं होगा। ये पहली नेमत अल्लाह ताला की तरफ से मुयस्सर होगी कि जो उसके साथ किए जाने वाले वादे को पूरा करेगा। और फिर उसके बाद इसी दुनिया में रिज़्क़ की फरावानी और ज़िंदगी में बेशुमार आगे बढ़ने के चांसेस और उसके रास्ते अल्लाह ताला खोल देता है ऐसे लोगों के लिए। और इस दुनिया के बाद जो दूसरी दुनिया आने वाली है उसमें अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह की जन्नत, अल्लाह की नेमतें, ये सब उसका वादा है। अगर हम उसके साथ अपना वादा पूरा करेंगे तो यकीनन वो भी अपना वादा पूरा करने वाला है, वो अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। लेकिन शर्त ये है कि आगाज़ हमारी तरफ से होना चाहिए। अल्लाह ताला की तरफ से तो आगाज़ हमारे वादे के बग़ैर भी हो चुका था, क्योंकि उसने जो हमें ज़िंदगी दे रखी है, उसने जो उम्र दे रखी है, उसने जो दौलत और इख्तियार दे रखा है, उसने जो औलाद और चलने फिरने की सलाहियतें दे रखी हैं, ये सब की सब उसकी नेमतें हैं, ये उसकी तरफ से आता है। इसलिए उसका वादा तो दुनिया में पहले से पूरा हो रहा है। लेकिन अगर इज्जत नहीं मिल रही तो सोचने के काबिल है ये बात हम सब के लिए कि हम वाकई अल्लाह ताला के साथ किए जाने वाले वादे को पूरा नहीं कर रहे हैं। अगर वादा पूरा कर लेते हम तो हमारी इज्जत यकीनन बढ़ जाती
हमारे सर बुलंद हो जाते और दुनिया की कौमों में, दुनिया के मुल्कों में यकीनन हमें बायस इफ्तिखार समझा जाता। और अगर ये वाली कैफियत नहीं है तो ख़ुद ब खुद नतीजा सामने आ जाना चाहिए हमारे कि हम अपने अल्लाह से किए जाने वाले वादे को पूरा नहीं कर रहे। अल्लाह कहते हैं कि मेरे साथ अपने वादे को पूरा करो और तुम्हारे साथ जो मैंने वादा किया है मैं उसको पूरा करूँगा। वाइया या फरहाबून, देखो मुझसे ही डरो और मेरी पकड़ ही से बचो।